हेलो दोस्तों, मेरा नाम है साकिब खान और आप देख रहे हैं द मैजिकल माइंड्स। दोस्तों, चुभने वाली गर्मी शुरू हो चुकी है और सूरज अपने और कड़े तेवर दिखाना शुरू कर देगा। तो ऐसे में आप अपने एसी यानी एयर कंडीशन की सर्विस कराने के बारे में सोच रहे होंगे। तो आज मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने एसी की सर्विस किस तरह से करा सकते हैं, कितने रुपए तक का खर्च आएगा और आपके एसी के अंदर कौन सी गैस डलनी चाहिए और कौन सी गैस डाली जाती है। तो देखते रहिए पूरी ये वीडियो। अब बात करते हैं हम एयर कंडीशन की सर्विसिंग के बारे में। न बने खुद इंजीनियर। दोस्तों, गर्मी आते ही एसी को चालू करने से पहले लोग उसे खुद ही धोना शुरू कर देते हैं। स्प्लिट एसी की तो बहुत दूर की बात है, विंडो एसी को भी खुद ही धो लेते हैं, पाइप उठाते हैं और धोना शुरू कर देते हैं बस। लेकिन दोस्तों, इससे आपको बहुत ज़्यादा नुकसान हो सकता है। आपके एसी की मोटर में और आपके एसी की पीसीबी के अंदर पानी जा सकता है, जिसकी वजह से आपको फ्यूचर में बहुत ज़्यादा नुकसान हो सकता है। तो ऐसा बिल्कुल भी ना करें, अपने एसी को कभी भी खुद ना धोएं। हाँ, अगर आप एक्सपर्ट हैं, आपको पता है कि कहाँ पानी नहीं जाना चाहिए और कहाँ पानी जाना चाहिए, तो आप बिल्कुल अपनी एसी को धो सकते हैं। लेकिन जिनको ये नॉलेज नहीं है वो बिल्कुल भी ऐसा ना करें। लोकल या ऑथोराइज्ड। दोस्तों, आपका एसी वारंटी में हो या नहीं, आप अपने एसी की सर्विसिंग उसी कंपनी के टेक्नीशियन से कराएं जिस कंपनी का आपका एसी है। वैसे तो सभी कंपनी एसी की सर्विसिंग कराने की फैसिलिटी अवेलेबल कराती हैं, लेकिन अगर कुछ कंपनियों में ये फैसिलिटी अवेलेबल नहीं है तो आप उन्हीं से सलाह लेकर कुछ अच्छे टेक्नीशियंस या अच्छे मैकेनिक से आप अपनी एसी की सर्विस करवा सकते हैं। इन बातों का रखें ध्यान। दोस्तों, कई बार लोकल मैकेनिक आपकी जेब ढीली करने के लिए आपके एसी के नाजुक पुर्जों को जानबूझकर डैमेज कर देते हैं, जिसकी वजह से आपका बिल बढ़ जाता है। फिर आपसे वही मैकेनिक कहेगा कि आपके एसी के अंदर ये फॉल्ट भी है, ये पुर्जा खराब भी है, या ये खराबी भी है आपके एसी के अंदर, जिसकी वजह से आप ज़्यादा पैसे उसको देंगे और आपका नुकसान हो जाएगा। और आप उसी से उसको सही भी कराएंगे, क्योंकि वो आपको ये बताएगा कि आपके एसी में ये गड़बड़ भी है। तो दोस्तों, इसी बात की वजह से मैं आपको एक सलाह देना चाहूँगा कि जब भी आप अपने एसी की सर्विस करवाएं तो सर्विस कराने से पहले मैकेनिक के सामने अपने एसी को चलाकर ज़रूर देख लें। इससे आपको ये पता लग जाएगा कि आपके एसी के अंदर गैस कम हो गई है, या आपका एसी सही से काम नहीं कर रहा, उसका फ़ैन सही से नहीं चल रहा, या उसके आउटडोर में कोई प्रॉब्लम है, या एसी का टेम्परेचर ज़्यादा या कम नहीं हो रहा है। तो इससे आपके एसी के अंदर आपको ये पता लग जाएगा कि कमी क्या है, और बाद में टेक्नीशियन आपको आपके एसी के अंदर ज़्यादा कमियां नहीं निकाल पाएगा और ये नहीं कह पाएगा कि आपके एसी के अंदर ये भी प्रॉब्लम है, वो भी प्रॉब्लम है, ये पुर्जा खराब भी है या वो पुर्जा खराब भी है, जिसकी वजह से आपको ज़्यादा नुकसान नहीं उठाना पड़ेगा। दोस्तों, एसी के मोटर पार्ट्स जैसे फ़ैन वगैरह वगैरह और भी बहुत सारे पार्ट हैं, अगर उसके अंदर आपका टेक्नीशियन ये कहता है कि इसमें ऑयल डालने की ज़रूरत पड़ेगी, तो आप उससे नोजल स्प्रे यूज़ करने को कहें। इससे ऑयल बारीक बारीक जगहों पर भी चला जाएगा, जिसकी वजह से आपका एसी और भी अच्छी तरह से काम करेगा। तो मैंने आपसे नोजल स्प्रे की बात इसलिए करी क्योंकि पुराने स्टाइल की बोतलों के अंदर इस तरह की सहूलत नहीं थी कि आप बारीक बारीक जगहों पर भी ऑयल डाल सकें। तो इसलिए मैं आपसे ये कह रहा हूँ कि आप नोजल स्प्रे का यूज़ करवाएं। इससे आपके एसी के अंदर आपका ऑयल बहुत अच्छी तरह से चला जाएगा। तो जेब नहीं होगी ढीली। दोस्तों, आज के वक्त में लेटेस्ट टेक्नोलॉजी के एसी आ रहे हैं जिन पर डिस्प्ले लगी होती है और वो अपनी खुद खराबी का पता बता देते हैं हम लोगों को। जैसे अगर आपके एसी के अंदर गैस कम है तो उसकी डिस्प्ले पर कोड आ जाएगा, जिससे आपको ये पता लग जाएगा कि आपके एसी के अंदर क्या परेशानी है, जिसकी वजह से आपका एसी कूलिंग नहीं कर रहा। तो आपको पता लग गया कि आपके एसी के अंदर गैस कम है, तो आप सिर्फ गैस ही डलवाएंगे। इससे आपको क्या फ़ायदा हुआ? इससे आपको ये फ़ायदा हुआ, जैसे अगर आप किसी लोकल मैकेनिक को बुलाकर एसी की सर्विस करवाते हैं और वो अपने पैसे बनाने के लिए आपसे झूठ बोलता है और आपसे ये कहता है कि आपको ये भी सही करवाना पड़ेगा, वो भी सही करवाना पड़ेगा, और ये भी खराबी है और वो भी खराबी है। इससे आप बहुत अच्छी तरह से बच गए, क्योंकि अब आपको खुद पता है कि आपका एसी आपको ये बता रहा है कि उसमें गैस कम है, तो आप गैस ही डलवाएंगे। तो उसके अलावा कुछ और तो करवाएंगे नहीं। तो इससे आपके ज़्यादा पैसे खर्च नहीं होंगे और आपका नुकसान भी नहीं होगा और आपसे झूठ भी नहीं बोल पाएगा आपका लोकल मैकेनिक। और एक बात दोस्तों, अगर आपका लोकल मैकेनिक आपके एसी की किसी महंगे पुर्जे को बदलवाने की आपसे बात कर रहा है, तो एक बार किसी और को बुलवाकर भी उसकी बात को क्रॉस चेक करा लें कि वो सही कह रहा है या नहीं, क्योंकि अक्सर लोकल मैकेनिक अपनी जेब भरने के लिए सामने वाले को चूना लगाते हैं। सर्विस चार्ज पर करें मोल भाव। दोस्तों, किसी भी तरह के एसी की सर्विस कराने के लिए, चाहे विंडो या हो स्प्लिट, मैकेनिक से सर्विस चार्ज के लिए मोल भाव ज़रूर करें। वही आप अपने एसी की कंपनी के कॉल सेंटर के अंदर कॉल कर पूछ के एक बार ज़रूर देख लें कि आप लोग कितना चार्ज करेंगे
इस एसी की सर्विस करने के लिए। आप अपने एसी को शिफ्ट करा रहे हैं यहाँ से वहाँ या ऊपर से नीचे, तो उसके भी चार्ज पता कर लें। क्योंकि दोस्तों मैं आपसे कंपनी की बात इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि लोकल मैकेनिक के कोई भी चार्ज फिक्स नहीं होते, लेकिन कंपनी के चार्ज फिक्स होते हैं, चाहे वो इंस्टॉलेशन के हो, चाहे वो रीलोकेशन के हों या हो सर्विसिंग के। बाकायदा वो आपको बिल भी देते हैं, लेकिन लोकल मैकेनिक किसी भी तरह का आपको बिल नहीं देता और आपको सिर्फ चूना लगाता है और कुछ नहीं करता। कौन सी गैस भरी जाती है एसी के अंदर? दोस्तों अब बात करते हैं कि एसी के अंदर गैस कौन सी भरी जाती है। जब भी आप अपने एसी की सर्विस करवाएं और आपका टेक्नीशियन आपके एसी के अंदर गैस डाले, तो एक बार ये ज़रूर चेक कर लें कि वो कौन सी गैस डाल रहा है। क्योंकि आज के वक्त में हिंदुस्तान के अंदर दो तरह की गैसें एसी के अंदर भरी जाती हैं। एक है R32 और दूसरी है R22 लेवल की गैस। ये दोनों लेवल की गैस एसी के अंदर भरी जाती हैं, जिनको गवर्नमेंट ने हिंदुस्तान के माहौल और नेचर के हिसाब से सेफ माना है। इसलिए हिंदुस्तान के अंदर ये दो गैसें एसी के अंदर भरी जाती हैं। दोस्तों अब बात करते हैं हम कि स्प्लिट एसी में कौन सी गैस डलेगी और विंडो एसी में कौन सी गैस डलेगी। दोस्तों स्प्लिट एसी के अंदर R32 लेवल वाली गैस डलती है और विंडो एसी के अंदर R22 लेवल वाली गैस डाली जाती है। 1 टन की एसी के अंदर लगभग तकरीबन 600 से 700 ग्राम तक की गैस भरी जाती है, जिसका रेट हो सकता है 2000 से 4000 रुपए तक। लेकिन अगर आप किसी कंपनी से भरवाते हैं या लोकल मैकेनिक से भरवाते हैं या किसी अलग टेक्नीशियन से भरवाते हैं, तो इन तीनों के रेटों के अंदर उतार चढ़ाव आपको देखने को और सुनने को मिल सकते हैं, जो अलग अलग तरीक़ों से हो सकते हैं। अगर आपका टेक्नीशियन आपके एसी के अंदर कोई और सी गैस डाल रहा है तो आप उसको रोक सकते हैं। आप इसका पता कैसे लगाएंगे कि जब भी वो गैस आपकी एसी के अंदर डालेगा तो उसके गैस कंटेनर के ऊपर लेवल लिखा हुआ होगा गैस का, जिसको आप पढ़कर ये पता लगा लेंगे कि उसकी गैस सही है या गलत है। क्योंकि हिंदुस्तान में मैंने आपको बताया दो तरह की गैसें एसी के अंदर भरी जाती हैं, जिसको गवर्नमेंट ने नेचर के हिसाब से सेफ माना है। सर्विसिंग के बाद टेक्नीशियन से इन चीज़ों के बारे में ज़रूर पूछें। दोस्तों एसी की सर्विस पूरी होने के बाद जब टेक्नीशियन आपके पास आए आपसे एसी की सर्विस के पैसे मांगने के लिए, तो उससे 4 बातें आप ज़रूर पूछ लें। क्या है वो बातें, मैं आपको बताता हूँ। दोस्तों सबसे पहली बात आप उससे ये पूछें कि आपके एसी के अंदर गैस का प्रेशर ठीक है या नहीं, ताकि कूलिंग सही हो। दोस्तों दूसरी बात यह है कि लीक डिटेक्टर से आप उससे ये भी चेक कराएं कि कहीं आपके एसी में से कहीं से गैस लीक तो नहीं हो रही। दोस्तों तीसरी बात भी उससे ज़रूर पूछें कि आपके एसी का इलेक्ट्रिक कंट्रोल ठीक से काम कर रहा है या नहीं। दोस्तों चौथी बात कि आपके एसी के अंदर पाइप सही से लगे हुए हैं या नहीं, ये भी आप उससे ज़रूर पता कर लें। तो ये 4 बातें आपको ज़रूर पूछनी है आपके इलेक्ट्रिशियन से, फिर आप उसके बाद उसको पैसे दें जब आप बिल्कुल सेटिस्फाई हो जाएं। क्योंकि अगर एक बार वो आपसे पैसे लेकर चला जाएगा तो हो सकता है वो दोबारा पलटकर वापस ना आए और आपकी जो परेशानी है वो ऐसी की ऐसे ही रहे। फिर आप किसी और को पकड़ कर लाएं, फिर किसी और को दिखाएं, वो भी उतने ही रुपए की डिमांड करें या उससे ज़्यादा की डिमांड करें, फिर आप उसको भी उतने ही पैसे दें, तो इससे आपका नुकसान हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ कि आप इन बातों का भी ख्याल रखेंगे। तो दोस्तों ये थी एसी की सर्विसिंग पर हमारी एक वीडियो। उम्मीद करता हूँ कि अब आपको समझ में आ गया होगा कि आपके एसी की सर्विस किस तरह से आपको करानी है, अपने एसी के अंदर कौन सी गैस डलवानी है और कितने रुपए तक के चार्ज आपको देने पड़ेंगे। तो फिलहाल के लिए बस इतना ही। अब आपसे इजाज़त चाहूँगा। मेरा नाम है साकिब खान और इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और इस वीडियो को शेयर करना ना भूलें। थैंक यू।